अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं हाज़िर हूँ नई वीडियो के साथ। आपका दोस्त होस्ट आमिर। दोस्तों, मैंने आपसे वादा किया था कि मैं आपके लिए मुसलसल वीडियो बनाता रहूँगा। मेरा एक ही स्लोगन है, कबूतर परवरी को प्रमोट करना, इसको बढ़ाना, शौक़ को बढ़ाना। तो इंशाल्लाह दोस्तों, मैंने वादा किया था कि आपसे नेक्स्ट वीडियो बनाऊँगा। तो दोस्तों, दूसरा नंबर पर नुस्खा है जो कबूतरों में खांसी या खुर्रा होता है। जो कबूतर बैठे बैठे खुर खुर करता रहता है, छींकों की आवाज़ें आती रहती हैं, बैठे बैठे आपको आवाज़ है खुर खुर खुर, खुर्रा या खांसी। इसके ट्रीटमेंट के लिए मैं वीडियो आज बना रहा हूँ एक और। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको पसंद आएगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो आप लाइक और शेयर भी करें, और अगर आप नए व्यूवर्स हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस भी करें, ताकि मेरी जो भी आने वाली नई वीडियो है तो सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों, आते हैं बगैर टाइम ज़ाया किए वीडियो की जाए। तो दोस्तों, उसके लिए सबसे पहले हमें रिक्वायर्ड है अदरक। तो दोस्तों, अदरक जो हम किचन में इस्तेमाल करते हैं, अदरक लें और 20 दाने काली मिर्च के ले लें। दोस्तों, काली मिर्च को तो आप देखते हैं, पता ही है। 20 दाने काली मिर्च के लें और हनी, शहद ये ले लें। तो दोस्तों, एक गिलास पानी लें, उसमें इतनी सी अदरक डालें और 20 दाने काली मिर्चियों को लें और 3 चम्मच आपने शहद के लेने हैं और एक चुटकी उसमें नमक की डाल देनी है। तो दोस्तों, इन सब को हमने अच्छी तरह पका लेना है। जब पानी आधा रह जाए तो हमने पानी निकाल लेना। तो दोस्तों, जब पानी आधा रह जाए तो निकाल लेना है। तो दोस्तों, इसको छानने के लिए अगर आप देख लें, अगर कबूतर को नज़ला हो तो आप केवल 25 ग्राम चौथा हिस्सा उससे आप साथ दें, अदरवाइज़ कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो आप यही पानी आपको दिन में 3 वक्त, सुबह दोपहर शाम, एक सीसी कबूतर को दें। तो आप देखिएगा 4 से 5 दिन में आपका कबूतर बिल्कुल फिट हो जाएगा दोस्तों। तो ये था हमारा नुस्खा दोस्तों, आपको पसंद आएगा। और दूसरे नंबर पर दोस्तों, कबूतर की आंख में जाला आ जाता है। इसी नज़ले की वजह से बच्चों पट्ठों में और आंख में जाला आ जाता है, जिसकी वजह से कबूतर आंख से ज़ाया हो जाता है। हमारा कीमती कबूतर होता है, लड़ने वाला कबूतर होता है, और हम उसको थोड़ी सी गफलत, थोड़ी सी तवज्जो ना देने की वजह से ज़ाया कर देते हैं। तो दोस्तों, उसके लिए बहुत अच्छा नुस्खा है। उसमें आप क्या करें कि कबूतर को पहले, सबसे पहले फिटकड़ी के पानी से आप धो लें उसकी आँख अच्छी तरह से। उसके बाद सुरमा, कोई अच्छी भी कंपनी का, क्या कोई भी सुरमा ले लें। सुरमा यहाँ पड़ा हुआ है, कोई भी सुरमा लें, उसको आप उसकी आँख में चलाएं। सुरमे को डालकर आप कबूतर को अच्छी तरह से पकड़ के छोड़ दें, ताकि वो कबूतर अपनी आँख चलाता रहे। 10 मिनट तक कबूतर को अपनी आँख चलाने दें। ठीक है दोस्तों। तो उसके बाद 10 मिनट के बाद आप दोबारा उसको पकड़ें और उसकी आँख को, ये जेंटासिन ड्रॉप्स हैं, बिल्कुल इजीली मेडिकल स्टोर से अवेलेबल है। ये जेंटासिन ड्रॉप्स हैं जो मार्केट से अवेलेबल है। इससे आप अच्छी तरह उसकी आँख को धो दें। इस प्रोसेस को आप डेली दिन में 2 दफ़ा करें तो इंशाल्लाह आपके परिंदे का, जानवर का, कबूतर का, किसी का भी आँख का जाला है वो ठीक हो जाएगा। दोस्तों, ये सब आजमूदा नुस्खे हैं जो कि मैं आपकी नज़र कर रहा हूँ। तो आप इस नुस्खे की उम्मीद है कि इस मौसम में नज़ला, आँखों में जाला आना, खुर्रा आना, खांसी होना, ये आम रूटीन की प्रॉब्लम है जो अब चल रही है। इसके बाद दोस्तों, मैं आपको कबूतरों की नहलान के बारे में नई वीडियो बनाऊंगा, ताकि इस मौसम में हम कबूतरों को नहलाएं। जितना नहलाएंगे उतना पर कबूतर गुरेज करेंगे, उतने कबूतर नए पर निकालेंगे। तो फिर मैं आपको तफसील से बताऊंगा आपने कबूतरों के नहलान का कौन कौन सा पानी देना है, किस वक्त नहलाना है और किस वक्त बंद कर देना है। तो जितनी जल्दी कबूतर पर गिराएंगे, कबूतर नए सर होंगे। और कबूतरों में कुछ दिन रह गए हैं, जो कबूतरों को भी खींचने का वक्त आने वाला है। इसके बाद कबूतर नए परिंदे होंगे और नई रुत आएगी और कबूतर उड़ाएंगे। दोस्तों, उम्मीद है कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो
तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और नए सब्सक्राइबर के लिए यहाँ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें। तो आपसे ज़्यादा चाहता हूँ दोस्तों। ओके, अल्लाह हाफिज़।